नाज़रीन, आज मैं आपको गुल बिनफ्शा के फ़वाइद के बारे में बताऊँगा। ये पंसार स्टोर पे मिल जाता है। 2 किस्म का होता है, एक होता है बिनफ्शा जिसमें पत्ते, टहनियाँ और जड़ उसकी शामिल होती है। एक होता है उसके फूल, उसको कहते हैं गुल बिनफ्शा। गुल बिनफ्शा थोड़ा महँगा होता है। इसकी जो फ़वाइद हैं, सबसे मेन जो फ़ायदे आपको बताने लगा हूँ, ये नज़ले के लिए, खाँसी के लिए, खुश्क खाँसी है तो उसके लिए फ़ायदेमंद है। ये फेफड़ों को साफ़ करता है, बलगम से साफ़ करता है, बलगमी खाँसी के लिए लाजवाब है, सफरावी बुखारों के लिए बड़ा ज़बरदस्त है, टेम्परेचर बुखार हो जाए, पुराने बुखारों के लिए ये लाजवाब है, घबराहट और बेचैनी के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। इसका आप शरबत बना के इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसका मुरक्कब खमीरा बिनफ्शा मिल जाता है पंसार स्टोर से, हुसैनिया दवाखाना पे भी मौजूद है। आप ये लेके आधा चमचा छोटा सुबह शाम खाली पेट आप ताज़ा पानी के साथ या फिर दूध के साथ इस्तेमाल करें। बेहतर यही है कि आप ताज़ा पानी के साथ इस्तेमाल करें। और इसका शरबत अगर बनाना हो तो 100 ग्राम गुल बिनफ्शा लेके पानी में रात को भिगो के रख लें। सुबह अच्छी तरह उसको उबाल के पानी जब आधा रह जाए, उसके अंदर आपने क्या करना है, चीनी डाल देनी है 750 ग्राम 1 बोतल के लिए। उसका कमाम बना के शरबत बनाएं। 3 चमचे शरबत के सुबह शाम आधे गिलास पानी में या फिर 1 गिलास पानी में डाल के इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह सफरावी बुखारों के लिए, हाथ पाँव की हिद्दत के लिए, घबराहट बेचैनी के लिए और बलगमी खांसी के लिए, खुश्क खांसी के लिए लाजवाब नुस्खा है।